एक छोटी सी औरत आ रही है कोई। भाई भाई जरा भाई बात सुने। जी जी। ये जरा मोबाइल को ठीक कर दे, जरा खोल दे। तेरा बेटा फारूक है ना, पूरी रात मोबाइल में लगा रहता है, तो जरा मुझे देखना है ये क्यों लगा रहता है, क्या है इसके अंदर। 1000 रुपया खर्चा आएगा इस पर। 1000 नहीं, मैं 2000 रुपए दूंगी, मुझे जल्दी से करके दो ये। 1 घंटे बाद आ जाए, मिल जाएगा। थोड़ी देर बाद आती हूँ। उस्ताद उस्ताद, यहाँ पे अभी किसी खातून ने मोबाइल रिपेयरिंग के लिए तो नहीं दिया ना, फेस लॉक खोलने के लिए। हाँ हाँ। उसको नहीं बनाओ प्लीज, मैं आपको 3000 रुपए दूंगा, ठीक है।